Hello besties, welcome back to yet another video of the day. I hope you guys are fine and I'm also fine out here. Thank you so much for showing me love and care in my previous videos. And yes guys, आप लोग ने मेरा Facebook पर वीडियो नहीं देखा है तो देख लो जाके, और अगर आप लोग YouTube पे है तो मैंने उस टाइम प्रैंक वीडियोस बनाया था कि मुझे जॉब मिल गया करके। मुझे सच में जॉब मिल गया, कल मिल गया था, कल संडे नो सैटरडे को मिल गया था। तो आज मंडे है, तो आज मंडे मैं ज्वाइनिंग करने के लिए जा रही हूँ। आप लोग को मैं दिखाऊंगी मेरा लाइफ का न्यू लाइफ दिखाऊंगी, न्यू लाइफ, क्योंकि उस टाइम तक तो मुझे इतना स्ट्रेस हो रहा था, जॉब नहीं मिल रहा था, और फाइनली मुझे जॉब मिल गया और इतना खुश हूँ मैं। थैंक यू सो मच, आप लोग ने मुझे इतना सारा प्यार दिखाया, इतना सारा सपोर्ट किया। और यस, मैं यूट्यूब तो ऑलवेज मैं कंटिन्यू रखूँगी, पर आज मेरा न्यू डे है और ज्वाइनिंग है, देखेंगे कैसा होगा। और मेरा ये एक साइड का एयर टॉपिक किधर चला गया पता नहीं, स्कूटी ने किधर रखा दिया। जब मैं इधर एयर टॉप थोड़ा सा बड़ा पहनता हूँ ना, स्कूटी वो हेलमेट से निकल जाता है। देखो आज भी निकल गया, पता नहीं कब। सो आई विल सी यू गाइस इन अ बिट, ओके। यस बेस्टीज, मेरा स्कूटी इधर है। इधर मैं बाजार पहुंच गई थी और थोड़ा मेरा वो जस्ट जो जेरोक्स वगैरह करना था ना, फोटो कॉपी करना था, तो मैं ख़त्म करके मैं अभी जा रही हूँ तिकजुक। मुझे तिकजुक जाना है, तिकजुक मेरा हेड ऑफिस हो गया। और चलो आप लोग को मैं तिकजुक में मिलेंगे। देखो ना आज कितना ज़्यादा, कितना अच्छा सुंदर मौसम हो गया है। देखो गाइस, देखते रहो मेरा ब्लॉग। Here right here I reach guys, there's an office. Hey office, so there are lots of people already. I don't know. So let's go, wish me luck. मैं गेजिंग आ गया। देखो ना मेरा ये खरीदना है मुझे। मैं ऑफिस जाके भी ट्रेन करके डॉक्यूमेंट्स सबमिट करके मैं बाजार आ गया। और अब मैं मामा वेट करते करते मेरा लंच भी आ गया। देखो मैंने चाउमीन खाया, बीफ चाउमीन। वाह कितना टेस्टी था गाइस। जब मैंने ये खाया ना, मुझे वो मुकबांग जैसा करना था, पर क्या करे, इधर म्यूजिक बहुत लाउड था ना, इसीलिए मैंने किया। वाह कितना अच्छा था सच में गाइस। अब अभी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, अभी भी मुझे थूक आ रहा है गाइस। सच में इतना टेस्टी था। ये जगह पे इतना टेस्टी मिलता है। अगर आप लोग गेजिंग से बिलोंग करते हो ना, जब आप बाज़ार आते हो तो इधर ये चुलुंग रेस्टोरेंट करके है एक, ऊपर थोड़ा एक स्टेप पे ऊपर सेकंड फ्लोर पे इतना अच्छा मिलता है गाइस। मैंने ये प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, बट अगर वर्थ है तो उसका प्रमोशन करना भी चाहिए, है कि नहीं गाइस। देखो अगर आप लोग बीफ नहीं खाते तो आई एम सो सॉरी गाइस। सो नेक्स्ट टाइम मैं चिकन मुकबांग करने वाला हूँ, KFC खा के फिर भी, ओके। बेस्टीज ये जगह पे है ना, कितना ज़्यादा लोग आ रहा था गाइस। हमने तो जगह भी नहीं मिला था ना, बस वो 4 लोग का जगह में बस हम ज़बरदस्ती घुस पड़े। तो इसीलिए फिर जब मैं खा रहा था और एक अंकल भी आ गया ना, इसे भी उधर सीट पे बैठाना था, तो फिर मैंने कैमरा का एंगल मिला के फिर मैंने रिकॉर्डिंग किया। गाइस देखो ना इतना टेस्टी था यार, इतना टेस्टी मैं बोल के मैं मतलब वो एक्सप्रेस नहीं कर सक रही हूँ। सो टेस्टी था गाइस। इतना लोग आ रहा था, जा रहा था, खा रहा था, पे कर रहा था, जब कोई चीज़ अच्छा है तो लोग पसंद करते हैं कि नहीं। सो ये जगह था जो लोग पसंद करते हैं, सब रीजनेबल का मिलता है ना। सो yes guys, I am still feeling like having more of this, but next time जब मैं जाऊँगी तो उस टाइम खाऊँगी। और अकेले तो पसंद नहीं लगता है, अकेले खाने में तो जब दोस्त होता है ना, आपका पार्टनर कोई वगैरह होता है तो अच्छा या टेस्टी होता है कि नहीं। और ये जगह पे जब जाना है तो फ्री टाइम पे जाओ गाइस, वो जो क्विक वे में मत जाओ। अगर आपको बहुत हरी है, लाइक बहुत इमरजेंसी है, मत जाओ उस टाइम। तो अच्छा नहीं होता है। जब आपको फ्री टाइम है उस टाइम जाओ, इतना अच्छा मिलता है गाइस। देखो ना वो अम्बोजू ग्रैंड मदर कितना क्यूट है। देखो ना उसका ग्लासेस, वाह। अगर हम लोग को वो ग्लासेस पहनते हो तो फ्रॉक जैसा दिखता है कि नहीं। वो मम्मी को अच्छा देखा है ना, कितना क्यूट सा है।
मेरा मामा भी ऐसा ही है, ऐसा थोड़ा सा ओल्ड है, 66 ईयर्स का है मेरा मामा भी. सो यस गाइस, ये जगह बहुत अच्छा है. और पहले तो बहुत थोड़ा सा छोटा था, अभी तो थोड़ा बड़ा हो गया. ये जगह भी बड़ा एक्सटेंड किया है वो लोग ने. और ना गाइस, मुझे तो आज तो बस डॉक्यूमेंट्स का बात करना है, तो बस मुझे ऑर्डर का सबमिट करने के लिए बोला. और आफ्टर 2 और 3 डेज़ के बाद में वो लोग मुझे बुलाएगा. उसके बाद में उस टाइम में मैं व्लॉग बनाऊंगा गाइस. मैं डेली व्लॉग बनाता रहूँगा. और मुझे इतना खुशी की बात क्या है गाइस, मेरा जॉब प्लेस ना बहुत मेरा घर से नज़दीक हो गया है. मैं तो इतना खुश हूँ गाइस, इतना खुश हूँ, क्योंकि जब मैं घर से बाहर और थोड़ा दूर रहता हूँ तो मुझे घर पे बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा. और मामा अकेला है, दादा का तो फिक्स ही नहीं रहता है. लड़का लोग को तो कहाँ कहाँ घूमता रहता है, खाना पीता वो लोग का तो फिक्स नहीं होता है कि नहीं. इसीलिए मैं मम्मा का बहुत में ध्यान रखना पड़ेगा ना, इसीलिए. तो थैंक्स टू आवर प्रेजेंट गवर्नमेंट, और जिसने ये सब कुछ मैनेज किया, सब कुछ लाइक आइडिया दिया सब एम्प्लॉयज़ को कि जिसको वेस्ट का है तो वेस्ट में दे दो, ईस्ट का है तो ईस्ट में दे दो करके. सो यस, इसी वक्त मेरा चाउमीन भी ख़त्म होने लगा है. और मेरा हिंदी को गाइस प्लीज़ बुरा मत बोलो, और बुरा मत लाइक ज़बरदस्त का मैं हिंदी बोल रही हूँ, क्योंकि नेपाली से ज़्यादा ना हिंदी बोलते टाइम पे ज़्यादा व्यूज़ आता है. तो जो चीज़ में व्यूज़ आते हैं उसी में हमें कंसंट्रेशन करता है ना, इसीलिए. और आप लोग को बताओ कि अगर मैं इंग्लिश में व्लॉग करना है या हिंदी में ब्लॉग करना है या तो नेपाली में ब्लॉग करना है, आप लोग मुझे प्लीज़ कमेंट करो. मुझे पता है गाइस, मुझे पता है कि आप लोग लास्ट तक तो नहीं देखोगे, मुझे पता है. फिर भी मैं आई एम जस्ट शेयरिंग माई थॉट्स विथ यू. सो इफ you feel like sharing your like thoughts, of course the comment box is always open. And the restaurant owners were very busy. They themselves were like serving and doing everything. So guys, अगर आप मेहनत करते हो ना तो मेहनत करने लोग को पैसा इतना ज़्यादा होता है गाइस. ये दाजू का ना दो रेस्टोरेंट है गाइस. अंदर भी एक अच्छा वाला रेस्टोरेंट है, उधर मोमो बहुत टेस्टी मिलता है. और ये भी है, वो ना इतना बिजी रहता है, इतना पैसा कमाता है गाइस. क्या करें, लाइफ में पैसा है तो फ्रेंड्स है, बॉयफ्रेंड है, फैमिली मेम्बर्स है. अगर पैसा नहीं है तो कुछ भी नहीं है गाइस. ये मैंने एक्सपीरियंस किया है गाइस. अगर आप लोग का पैसा है तो फ्रेंड्स भी इतना ज़्यादा होता है यार. और ये ग्राउंड ना गाइस, उस टाइम तक ऐसा चेयर वगैरह ग्राउंड इतना प्लेन नहीं था. और ऑन सैटरडे को नो ऑन संडे को सेम सब आ गया था वेस्ट सिक्किम पे. उसी ने ये इनॉग्रेट किया. थैंक यू सो मच टू आवर प्रेजेंट गवर्नमेंट, टू आवर सर. यू आर रियली ए सन ऑफ ए सिक्किम आई वुड से. क्योंकि जो लोग अच्छा सोचता है वो लोग ही ऐसा चीज़ बनाता है, ऐसा क्रेडिट मिलता है, देना चाहिए वो लोग को. थैंक यू सो मच सर. हेलो बेस्टिज, म चाहिँ घर आइपुगेँ. अघि बजारमा त्यस्तो बेसी क्लिप बनाउनु पाइनँ, बिकज म घरमा आएर पनि आई हेड टु डु लट अफ थिङ्स. किनभने चाहिँ अब आई एम द ओन्ली वान टु वर्क. अन्त चाहिँ मेरो आमालाई पनि मैले भने हो कि आई गट अ जब भनेर. सरी गाई कराउँदैछ, बस्तीमा यस्तै हो. अनि आमा मैले काम पाएँ कि. अन्त अब सरकारलाई धन्यवाद भन्नुपर्छ. किनभने अस्ति हाम्रोमा नोकरी थिएन होइन, अब दिनुभयो होइन. अब आमा चाहिँ अलिक फिट हुनु भएको छ. प्लिज कन्सिडर द्याट गाइज. धन्यवाद अब है आमा. खुसी छ तपाईँ? म त खुसी छु. तपाईँ खुसी छ? खुसी छु. किन भन्नु नि, नानीहरूले पायो कति राम्रो भयो. मलाई कति राम्रो भयो. म खुसी छु. किन भन्नुहोस् त, किन खुसी? यस्तो म बुढी मान्छे छु कि कसो कुरा? सही हो. अब यता हेरेर भन्नु पऱ्यो नि, मलाई हेरेर भन्छ. म त खुसी छु. अब म बुढी भएको मान्छे, अब के गर्नु. बुढा उसको बाउन छैन, नानीहरूले गरेर खाओस्. धन्यवाद. पिएस गोले सरलाई पिएस गोले सरलाई धन्यवाद. Okay, thank you so much. Those that have helped me to reach this video out. And those that share, thank you so much.
यसरी नै प्यार देखाउनुहोस् माया देखाउनुहोस् होइन आज चाहिँ एकदमै भिड थियो हुन्छ नि टिकजुक अफिसमा एकदमै भिड थियो हुनु त हामीलाई जस्ट आज जोइन मात्रै गर्नुभएको अब पोस्टिङको लागि चाहिँ मेबी आफ्टर 2-3 डेज बोलाउनुहुन्छ होला अन्त म तपाईँलाई अपडेट गर्दै गर्छु है मेरो नयाँ लाइफ नयाँ जर्नीलाई म तपाईँहरूसँग पनि कनेक्ट राख्छु अन्त हेर्नुहोस् अब जो चाहिँ अब एकदमै जिरो लेभलबाट चाहिँ जो चाहिँ बिस्तारै बढ्दै जान्छ नि त्यो जर्नी म तपाईँलाई देखाउनु चाहन्छु हो अन्त अफकोर्स मेरो युट्युब त कन्टिन्यू राख्छु म धेरै नगरे पनि म तपाईँलाई मुकब्याङ भिडियो के म तपाईँलाई कन्टिन्युस राख्दै गर्छु अन्त धेरै माया देखाउनु भएको छ मेरो रिल्सहरूलाई चाहिँ एकदमै माया देखाउनु भएको छ होइन बिकज आइएम सो ह्याप्पी कतिजना मान्छेहरू हुन्छ नि अब मलाई नोटिस गर्नुहुन्छ हुन्छ नि अब हाँस्नुहुन्छ अन्त आई रियली फिल भेरी मच लाइक ह्याप्पी कि आई रियली डिड गुड थिङ्स रहेछ भनेर कति त ब्याड कमेन्ट्स पनि आउँछ बट स्टिल आई इग्नोर द्याट अनि चाहिँ वन्स अगेन थ्याङ्क यू सो मच सबैजनालाई आइ एम सो ब्लेस्ड टु हेभ यु गाइज इन माई लाइफ अन्त किप सपोर्टिङ अझै लाइफ अझै लामो छ जर्नी अझै लामो छ दिस इज जस्ट इन बिगिनिङ आई वुड से सो त्यही भएर चाहिँ इफ यु गाइज विल हेल्प मी आई विल हेल्प यु not exactly you but then those are in need mo jati sakdo चाहिँ when I get like compensation or any kind of support from like social media बाट अगर मैले हेल्प पाए भने चाहिँ of course म निडहरूलाई चाहिँ म हेल्प गर्छु हो अन्त यति भन्दै आजको मेरो ब्लग एन्ड गर्न चाहन्छु धन्यवाद थ्याङ्क यू सो मच